हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हर रोज़ की तरह आज भी मैं एक नए ब्लॉग लेकर आ गई हूँ। आई होप कि आपको आज का ब्लॉग भी पसंद आएगा। पिछले जितने भी ब्लॉग मैंने पोस्ट किया था, जितने भी वीडियो मैंने पोस्ट किया था, आप लोगों ने बहुत पसंद किया, मुझे बहुत प्यार दिया और इस वीडियो को भी उतना ही प्यार दे, क्योंकि हम एक दूसरे के सपोर्ट के बिना कुछ नहीं कर सकते। इसलिए आप वीडियो को शुरू से एंड तक देखें। प्लीज़ कोई स्पैम कमेंट मत करें। तो अभी बज रहे हैं घड़ी में 4:20 और जैसे कि इवनिंग स्नैक्स तैयारी करना है, तो आज मैं कुछ बनाऊंगी नहीं, सिर्फ मिल्क शेक ही बनाऊंगी। तो उसके लिए मैंने एक मैंगो ले लिया है, क्योंकि अभी चाय पीने का मन नहीं हो रहा है, इतनी गर्मी हो रही है। चाय पियेंगे तो और ज़्यादा गर्मी लगेगी और उतना पसंद भी नहीं है हम लोगों को चाय। तो एक मैंगो ले लिया है, इसको मैंने स्लाइसेस करके 2 हिस्से में काट लूँगी। और मुझे चाहिए होगा मिल्क और शुगर, तो उसी से मैं मिल्क शेक बनाऊँगी। 4 गिलास बन जाएगा, ये एक आम से 4 गिलास आपको मिल्क शेक बन जाएगा। और अगर आप स्मूदी बनाना चाहते हैं तो मैंगो थोड़ा उसमें ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पर मैंने मैंगो को इस तरीके से स्लाइसेस काट लिया है। अब मैंने क्या किया है, एक स्पून ले लिया है छोटा वाला, उससे मैं इसका जो पल्प है अंदर का ये मैं निकाल लूँगी। इस तरीके से आप चाहे तो पहले से इसका छिक्कल हटा के उसके बाद इसका पल्प निकाल सकते हैं, वो भी आसान होगा, लेकिन मुझे ये मेथड थोड़ा इजी लगता है। इस तरीके से इसका जो सारा पल्प है वो मैं निकाल लूँगी। और ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। गर्मियों में आप इसे बना के पियेंगे तो इसका मज़ा ही कुछ और होता है, क्योंकि आम तो वाकई में मतलब किंग माना जाता है ना आम को, तो इसलिए ये स्वाद भी एकदम बढ़िया लगता है। और मिल्क अगर प्योर मिल्क होगा आपके पास तो लाजवाब है। तो इस तरीके से मैंने सारा पल्प को निकाल लिया है। और मैं ज़्यादा ठंडा यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि अभी सर्दी हो जाएगी तो दिक्कत होगी, क्योंकि आप लोगों को तो पता ही है बाहर का मौसम। तो इसलिए मैं ज़्यादा ठंडा शेक नहीं बनाऊँगी। तो मैंगो को मैंने मिक्सी में डाला है, इसमें ऐड करूँगी चीनी। तो यहाँ पर मैंने पर ग्लास 2 टेबल स्पून चीनी लिया है, यानी कि 4 गिलास में हो गया 8 स्पून चीनी। और पर ग्लास मैंने 2 आइस क्यूब लिया है, यानी कि 8 आइस क्यूब मैंने इसमें ऐड किया है। और 4 गिलास मैं ऐड करूँगी मिल्क। तो ये ज़्यादा ठंडा नहीं बनेगा। तो मिल्क ऐड करने के बाद इसको मैं मिक्सी में 1 मिनट तक इसे चलाऊंगी, तो ये पूरा मिल्क शेक बन जाएगा। अब मैं ग्लास में इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। और बच्चे छत पे गए हैं, मैं उनको बुलाऊंगी, फिर उसे ये मैं पिलाऊंगी, क्योंकि घर में बंद रह के भी बच्चे बोर हो रहे हैं। उतना परेशान नहीं करते, फिर भी छत पे कोई नहीं आता है ना शाम को, तो हम थोड़ा छत पे चले जाते हैं। तो ये देखिए आलिशा कितनी खुश हो रही है, इसे इतना आम पसंद है, मैं क्या बताऊँ। ये देखिए आप इसका चेहरा एक्सप्रेशन देख के पता लगा सकते हैं कितना खुश है। और सबसे पहले इसका ये ग्लास इसने ख़त्म कर लिया, ये देखिए ख़त्म पूरा। ये वाला वीडियो जो आप देख रहे हैं एक दिन पहले का है। इसमें ये आटे का पैकेट है, 5 किलो का नहीं मिला था, इसलिए 1-1 किलो का पैकेट लेकर आए थे। जैसे कि रमज़ान का महीना आ रहा है, 10-12 दिन रह गए हैं, तो क्या होता था पहले कि हम इकट्ठा सामान खरीद के लाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है, क्योंकि दुकान में बहुत ज़्यादा भीड़ लगी होती है। लाइन में खड़े होकर आपको सामान खरीदना होता है, और एक ही बार में बहुत ज़्यादा सामान खरीद के भी आप नहीं ला सकते, क्योंकि पुलिस खड़ी रहती है। यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स लेकर आए हैं, तो इसको मैं किस तरीके से स्टोर करती हूँ फ्रिज में, वो मैं आपको दिखाऊंगी, इसलिए ये वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ। शायद आपको बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन ब्लॉग का मतलब तो यही होता है ना कि हम दिन भर में जो भी कुछ करते हैं, खाते हैं, जो भी कुछ बनाते हैं, वो शेयर करना होता है। और फिलहाल अभी तो हम बाहर नहीं जा सकते, बाहर नहीं घूम सकते, इसलिए घर में बैठ के सिर्फ खाना पकाना होता है, खाना होता है, और क्या काम होता है।
बस। तो यहाँ पर ये जो सब्ज़ी बाज़ार से जब भी मैं सब्ज़ी लेकर आती हूँ तो पहले उसको मैं पानी से वॉश करके अच्छे से पोंछ के उसके बाद ही मैं स्टोर करके रखती हूँ। और आप भी ऐसा करें, क्योंकि इन सब्जियों में पता नहीं कितने लोगों के हाथ इसमें लगे होंगे। सब ने सब्ज़ी लिए होंगे, इसलिए इसको अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है, उसके बाद ही आप फ्रीज अप करें तो ये बेहतर होगा। तो ये है बेसन आधा किलो का, क्योंकि रमज़ानों में हमें तो बेसन चाहिए पकौड़े के लिए। और ये मस्टर्ड ऑयल का पैकेट 1 किलो का नहीं मिला था, इसलिए आधा किलो का 2 पैकेट लेकर आए हैं। और भी हैं तेल मेरे पास, लेकिन फिर भी ये लेकर आए हैं। और ये मिल्क। तो सबसे पहले मैं इसको अलग अलग हिस्सों में रखूँगी। तो पहले मैं आलू को रख लेती हूँ, इसको मैं वॉश करूँगी। और ये हैं चने, जो काले वाले चने होते हैं छोटे छोटे, वो इसको रमज़ानों में हम अफ्तारी में से बनाते हैं। और ये मसूर की दाल 1 किलो। और ये है चने का दाल, ये भी 1 किलो का ही है। और ये कुछ वेजिटेबल्स मतलब केले हैं, और 1-1 किलो करके लाए हैं सारे चीज़ें। और ये शैम्पू 2 चैन, ये आलिशा के लिए है, मैं तो हर्बल शैम्पू यूज़ करती हूँ। ये परवल लेकर आए हैं, और टमाटर सारे 1-1 किलो करके ही हैं। और ये ड्राम स्टिक लेकर आई, उनको बहुत पसंद है, हालांकि मुझे भी पसंद है। और लहसुन मेरे पास रखे हुए हैं, फिर भी ये लेकर आए हैं, क्योंकि अब जितना हो सके सामान ख़रीद के लाए तो उतना बेहतर है, क्योंकि आगे चल के हो सकता है आपको मार्केट में इतना सामान अवेलेबल ना भी हो। तो अभी से हमारा जो रमज़ानों के लिए जो ग्रोसरी शॉपिंग होता है वो स्टार्ट हो गया है। मैं धीरे धीरे करके सारा सामान जो है मतलब इकट्ठे करके रख रही हूँ। और मिल्क का जो पैकेट है वो मैं फ्रिज में रख देती हूँ। कल मैं इसका खीर बनाऊँगी, गाजर और चावल का खीर बनाऊँगी, तो उसमें ये 1 किलो मिल्क लगेगा। उसका रेसिपी भी मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ ज़रूर। और ये शीशा हमारा आज टूट गया है, इसमें बर्फ़ गिरा था तो ये टूट गया और अंदर पानी भर गया है, इसलिए सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है। तो जो गाजर वाला खीर है वो बहुत यम्मी बनता है, चावल और गाजर मिला के आप बनाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, वो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। और सब्ज़ी को मैंने धोने के बाद इसको अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है, ताकि इसमें बिल्कुल पानी ना रहे। उसके बाद आपके पास इस तरीके से पैकेट हो जो कपड़े वाला होता है, उसमें करके आप इस तरीके से सब्ज़ी को फ्रीज़ में रख सकते हैं, क्योंकि जितना हो सके आप प्लास्टिक वाला जो पैकेट होता है वो यूज़ ना करें तो बेहतर है, क्योंकि उससे बीमारियाँ ज़्यादा फैलती हैं। तो मैं प्लास्टिक का पैकेट बिल्कुल यूज़ नहीं करती हूँ फ्रीज़ में, और वैसे भी यूज़ नहीं करती हूँ। तो इस तरीके से ये वाला जो पैकेट
देखते आ रहे हैं उन लोगों को पता होगा कि ये जो चिप्स है ये होममेड है। मैंने इसको होम मतलब बनाया था और इसका रेसिपी भी मैंने शेयर किया था एक ब्लॉग में। आप अगर इस रेसिपी को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से मैंने ये चिप्स बनाया है। और आज मैं इसे तेल में फ्राई करके दिखाऊँगी। लंच में मैं बनाऊँगी बैगन की भुर्जी। तो बैगन को मैंने गोल गोल पीसेस काट लिए हैं और इसमें मैंने हल्दी और नमक ऐड किया है और बहुत सारा तेल मैंने डाला है कढ़ाई में। अब मैं डीप फ्राई करूँगी। इसके डीप फ्राई करने से ये बहुत अच्छा लगता है। तो बहुत ज़्यादा तेल डाला है मैंने। और आज दिन भर मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी, इसलिए मैंने लंच के लिए मतलब जो खाना इजीली बन जाता है कम समय में वही मैंने चूज़ किया है। तो उसमें बैगन का भुर्जी भी है और दाल बनाऊँगी। तो दाल ऑलरेडी मैंने कुकर में रख दिया है बनाने के लिए उस तरफ, ये देखिए। तो ये 2 सीटी लग चुकी है, दाल भी बन गई है, उसको बस तड़का लगाने के लिए रह गया है। तो बैगन को फ्राई करने के बाद ही मैं दाल तड़का लगाऊंगी। और वो जो चिप्स मैंने दिखाया था वो चिप्स भी मैं तल के दिखाऊंगी आपको कि किस तरीके से मतलब आप इस चिप्स को तल के खा सकते हैं। और रमज़ानों में ये बहुत काम आता है। अगर आप आलू से इस तरीके से चिप्स बना के रख देते हो तो इफ्तारी के टाइम में आप फ़ौरन तेल में इसे फ्राई करके और खा सकते हैं। तो ये देखिए बैगन भुर्जी रेडी है और दोनों तरफ मैंने हल्का ब्राउन मैंने फ्राई कर लिया है। और दाल को मैं तड़का लगाऊंगी कुछ अलग स्टाइल में, वो है इसमें मैं डाला है 2 सूखा मिर्च। तो इसको बिल्कुल एकदम पूरी तरीके से फ्राई कर लूँगी, इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने इसको फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो 5 फोड़न वाला मसाला होता है मिक्स वाला। और ये हाथ मेरे कितने पीले हो गए ना, उसमें हल्दी मिलाया था ना बैगन में, इसलिए। तो 5 फोड़न में जो मसाला होता है उसमें सौंफ होता है, ज़ीरा होता है, कलौंजी और मेथी दाने होते हैं। और मैंने कुछ करी पत्ते डाले थे। तो ये तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था क्योंकि बिज़ी थी दिन भर इतना, तो जल्दी जल्दी खाना बना रही थी, तो तेल भी बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था। मैंने दाल जब डाला था ना तो एकदम से धुआं धुआं सा मतलब हो गया था चारों तरफ। तो ये दाल बिल्कुल बन गई। इसमें ना ही लहसुन है ना ही प्याज है, कुछ भी नहीं है। तो बस तड़का लग गया है। अब ये चिप्स मैं फ्राई करूँगी तेल में। ये देखिए तेल को ज़्यादा गरम नहीं करना है, ज़्यादा गरम तेल करोगे ना तो ये चिप्स जल जाएगा क्योंकि बहुत पतले वाले चिप्स होते हैं ना, इसलिए। तो हल्का मीडियम फ्लेम में आप तेल को रखें, फिर उसके बाद ये चिप्स डालते जाए और फ़ौरन आप उठा लें इसे इस तरीके से। तो बहुत ही स्वादिष्ट चिप्स बन के तैयार होता है। तो ये देखिए सारे चिप्स मैंने तेल में फ्राई कर लिए हैं। इसके ऊपर से आप चाहे तो काला नमक ऊपर से ऐड कर सकते हैं, या फिर जो चाट मसाला होता है या फिर चिली फ्लेक्स भी आप इसके ऊपर से ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी कुछ ऐड नहीं कर रही हूँ। अभी लंच का टाइम हो गया है, अभी हम लोग लंच करेंगे। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। मैंने पहले कभी इंस्टाग्राम यूज़ नहीं किया था, अभी 3-4 दिन पहले मैंने इंस्टॉल किया है। तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहे तो मुझे फॉलो कर सकते हैं। और आज का लंच बस यहीं तक है। ये जो दाल बनी है और बैगन की भुर्जी, और यहाँ पर छोटे छोटे मछली लेकर आए थे तो उसमें मैंने मसाले मिला के फ्राई किया था, तो वो रेसिपी मैंने शेयर नहीं किया क्योंकि बहुत बिजी थी, जल्दी जल्दी में हमको खाना बनाना पड़ा। तो आई होप कि आपको आज का ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे इस पूरे वीडियो में अगर आपको कोई भी ऐसी चीज़ हो, कोई भी बातें हो जो आपको बुरा लगा हो, ख़राब लगा हो, तो मुझे कमेंट करके वो भी बताएं। ऐसा नहीं है कि वीडियो अच्छा नहीं है फिर भी आप नाइस लिख रहे हैं, ऐसा नहीं है। अगर कुछ गलत है, कुछ आपको अच्छा नहीं लगा, कुछ कंटेंट कुछ भी, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं सुधारने की कोशिश करूँगी। और मिलती हूँ किसी एक नई वीडियो को लेकर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।